क्या आपको रात में तेज खर्राटे आते हैं, दिन में ज़्यादा नींद आती है, सर दर्द होता है, कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं, थकावट होती है या मूड स्विंग होते हैं? अगर ऐसा है तो तुरंत पल्मोनोलॉजिस्ट या चेस्ट स्पेशलिस्ट से मिलें और नींद की जांच कराएं, क्योंकि एक स्लीप एपनिया नाम की बीमारी हो सकती है जो कि काफ़ी हानिकारक हो सकती है और जानलेवा भी।